सबको पता ही होगा कि कैडबरी सेलिब्रेशन का ये पैक बहुत वायरल हो रहा है। और वायरल क्यों हो रहा है मैं आपको बताती हूँ। तो आप लोग बोलोगे भाई साहब इसमें तो सिर्फ चॉकलेट है, नया क्या? नया ये है कि आप किसी को ना स्पेशल फील करा सकते हो, उनके नाम के साथ ना उनके लिए ये सॉन्ग डेडिकेट कर सकते हो यार। और वीडियो के एंड में ना मैं किसी के लिए ये सॉन्ग रेडी करने वाली हूँ, मुझे ट्राई करना है यार। तो देखो इतना बड़ा सेलिब्रेशन पैक, और मेरी छुटकी सी बहन हमेशा की तरह ये खाती कुछ नहीं बट हमेशा कहते हैं ना कि मुझे पहले खोलना है। दीदी मैं तुमको फर्स्ट खोलने देने वाले, मतलब मुझे पता नहीं यार खोलने में क्या सेटिस्फेक्शन होता है। और देखो यार इतने सारे चॉकलेट्स यार, तो मैं ना सोचा किसी का बर्थडे विश कर देते। बहुत कमेंट आते हैं और मैं ढूंढने के लिए बैठी तो मुझे एक कमेंट नहीं मिला यार। ढूंढने के बाद